आज की वीडियो एक मेरे मरीज के हवाले से खुसूसी फरमाइश पे बनाई है। मेरे पास आया और उसने बड़े मुझे जोर से कहा कि डॉक्टर साहब जो दिमाग से मुसलसल केरा चली जा रहा है, शायद मेरे बालों के सफ़ेद होने की, झड़ने की ये सबसे बड़ी वजह, और मुझे लगता है कि मेरी दिमाग की रगें खुश्क हो रही हैं। तो आज हम बात करेंगे केरा यानी एलर्जिक राइनाइटिस के हवाले से। केरा या एलर्जिक राइनाइटिस क्या है, इसकी क्या अलामात हैं, किस तरह इससे बचा जा सकता है और इसके लिए क्या इलाज की सहूलियात मुयस्सर है, इसके बारे में हम तफसील से बात करेंगे। सबसे पहले केरा या एलर्जिक राइनाइटिस बेसिकली नाक की एलर्जी है। अगर हम नाक को थोड़ा सा समझें तो एक तो नाक के दरमियान में हड्डी है और इसी तरह दो उसके साइड पे एला या दीवारें बनी हुई हैं। अल्लाह ताला ने एक बहुत ही खूबसूरत निज़ाम बनाया है कि जिसमें नाक के अंदर एक झिल्ली होती है जो बहुत ही थोड़ी मिकदार में पानी बनाती है। जैसे ही हम सांस लेते हैं तो उसका मकसद होता है कि हवा अंदर जाके खुश्की का बायस ना बने, बल्कि हवा गीली होके जाए और हमारे सांस के अंदर हमारी ऑक्सीजन की जरूरियात को पूरी करे। लेकिन जिन लोगों में किसी भी वजह से एलर्जी हो, जो कुछ भी हो सकता है, मौसम की तब्दीली है, डस्ट है, कारपेट का रेशा है, पेट्स है, खुशबू है, खाने की चीजों से, मतलब कोई भी ऐसी चीज है जिससे लोगों को एलर्जी हो, तो जैसे ही वो इनहेल करते हैं, सांस लेते हैं और वो एलर्जन उनके नाक में जाता है, तो ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी किस्म की इन्फ्लेमेशन या सोजिश शुरू हो जाती है। तो नाक के अंदर मौजूद छोटी छोटी नसें, रगें या खून की नालियां फूल भी जाती हैं और उसके अंदर से पानी लीक होना शुरू हो जाता है, जिसे हम पानी या रेशा कहते हैं। कोई भी नहीं चाहता कॉस्मेटिकली कि उसके नाक से पानी यूं बहे, तो ऑटोमेटिकली हर बंदा स्निफ करता है इस तरह और वो नाक को पीछे की तरफ ब्लो करना शुरू करता है और ये गले में गिरता है। खास तौर पे जैसे ही हम रात को सोने के लिए लेटते हैं तो ये गले में पीछे की तरफ गिरता है। इसे हम केरा भी कहते हैं, पोस्ट नेजल ड्रिप भी कहते हैं और इसकी बड़ी वजह एलर्जिक राइनाइटिस है। मरीज में अलामात क्या होती हैं? छींकें होंगी, नाक बंद हो सकता है, नाक से पानी बह सकता है, नाक से खून भी आ सकता है और बाज दफा उनको सांस लेने में घुटन का एहसास होता है। 25% ऑफ द केसेस में इसकी एसोसिएशन एस्थमा के साथ भी है। वो लोग जिनको एस्थमा है वो भी इन चीजों को नोट कर सकते हैं और रिलेट कर सकते हैं। अगर तो आपको ये अलामात आ जाएं तो आपने डॉक्टर से रुजू करना है। डॉक्टर क्या करेगा? मुआयने के अंदर वो आपका देखेगा नाक की जिल्द कैसी है। अगर तो वो बढ़ी हुई है, अक्सर लोग समझाने के लिए कहते हैं कि आपकी नाक की हड्डी बढ़ गई है, ये उसके अंदर का मांस या जिल्द मोटा हो गया है, ये समझाने के लिए होता है। यहाँ पे हमें चाहिए क्या? नंबर 1, ट्रीट दी अंडरलाइंग कॉज। आपको जिस चीज से एलर्जी है आप उससे बचें। नंबर 2, एंटी एलर्जी मेडिसिन। एंटी एलर्जी के बारे में भी बहुत मिसकॉन्सेप्शन है। लोग कहते हैं मैं ये एलर्जी की गोली खाता हूँ, ठीक होता हूँ, मेरे 3 दिन निकल जाते हैं। जो कन्वेंशनल एलर्जी की दवाइयां हैं वो लॉन्ग टर्म यूज के लिए नहीं है। वो आपको साइड इफेक्ट भी देते हैं, वो नींद भी देती हैं, बहुत ज्यादा ड्राइनेस भी करती हैं, कॉन्स्टिपेशन भी करती हैं। लॉन्ग टर्म एलर्जी की दवाई लेने के लिए और है। और जो मेरा हमेशा से एक फेवरेट टॉपिक होता है और मैं कहता हूं जहां प्रॉब्लम है इलाज भी वहीं होना चाहिए। नाक की एलर्जी है तो नाक में ही स्प्रे करना चाहिए ताकि वहीं पे ही वो इस बीमारी को स्नब कर दे, बंद कर दे, रोक दे और वहां से केरा गिरना बंद हो जाए। अगर ये यहीं पे खत्म हो जाएगा, बात यहीं पे खत्म हो जाएगी। वरना केरा गिर गिर के, रेशा गिर गिर के हमारी सांस की नाली के ऊपर खांसी रहती है, नाक की एलर्जी हर वक्त रहती है, ब्लड आ सकता है और एक बहुत ही खतरनाक चीज जिसके बारे में मैं लाजमी बात करूंगा वो है बार बार साइनोसाइटिस होना। या क्योंकि हमारी ये जो साइनस है ये नाक में खुलती है, ब्लॉक होने से इन्फेक्शन हो जाती है या गुदूद बन जाते हैं जिसे पॉलिप भी कहते हैं। अगर पॉलिप बन गए और आप मेरे पास आए और आपने कहा डॉक्टर साहब कुछ भी करें मुझे ऑपरेशन से बचा लें, तो शायद मैं ना बचा सकूं आपको, क्योंकि जब पॉलिप बन जाता है तो फिर शायद सर्जरी के बगैर उसका इलाज मुमकिन नहीं है। अगर आप उस स्टेज पे हैं कि ये थोड़ी सोजिश है तो वहां पे हम मेडिसिन करके आपको सर्जरी से बचा सकते हैं। वरना हमारे जो ईएनटी के दोस्त, हमारे डॉक्टर साहिबान हैं, उनके पास आपको जाना पड़ सकता है और ऑपरेशन की कॉस्ट भी पड़ सकती है। और ऑपरेशन के बाद क्या इसका मुस्तकिल हल हो जाएगा? जी नहीं, जब एलर्जी होगी तो ये फिर बढ़ना शुरू हो जाएगा। एलर्जिक राइनाइटिस बज़ाहिर ऐसे ही लगता है कि थोड़ा सा नाक से पानी है, बट एक कंसर्निंग डिजीज है और ये आपको सर्जरी की तरफ भी लेके जा सकती है। अपना ख्याल रखें क्योंकि हर सांस कीमती है।